तो दोस्तों दिन में जब भी पहली बार अगर आप कार को स्टार्ट करते हैं तो इसको थोड़ी देर के लिए स्टार्ट रख देना चाहिए, क्योंकि जो कार में इंजन ऑयल होता है वो पहले नीचे रहता है और पूरे जो कार के पार्ट्स होते हैं वो सूखे रहते हैं। धीरे धीरे इंजन में लुब्रिकेशन होता है, जैसे जैसे कार का इंजन चलता है तो थोड़ी देर के लिए ये देखते हैं आरपीएम भी हाई रहता है। ये अभी नॉर्मल 600-700 पे आ जाएगा, लेकिन थोड़ी देर हाई रहता है। और जिन कार में आरपीएम मीटर नहीं आता है वो भी लगभग 4-5 मिनट तक इसको यहाँ पे स्टार्ट छोड़ सकते हैं, तो ये नॉर्मल हो जाता है। और नहीं आता है वो भी छोड़ सकते हैं। हर कार में एप्लीकेबल है ये, चाहे डीजल हो चाहे पेट्रोल हो, क्योंकि ऑयल सभी कार्स में आता है। तो कोल्ड स्टार्ट ज़रूर किया करो ताकि यहाँ पे इंजन ज़्यादा लंबे समय तक चले, और किसी नहीं। क्योंकि हम क्या करते हैं ना, स्टार्ट करते ही कार को भगाने लगते हैं।